इवनिंग अभी शाम के बज रहे हैं 4:33 और अभी हम लोग निकलने वाले हैं घर से। 3282 किलोमीटर अपनी गाड़ी है और अभी घर के अंदर है। अब देखते हैं आज ये कितने पे नॉइस आती है। अभी तक इसको मैंने इंजन स्टार्ट नहीं किया है। चलो अभी कोल्ड स्टार्ट करते हैं, फिर इंजन नॉइस सुनते हैं। अभी तक कोई नॉइस नहीं आ रहा है। कितने किलोमीटर के बाद नॉइस आता है मैं आपको बता दूँगा। मैंने हीरो प्रीमियर सर्विस सेंटर में बताया था मेरे यहाँ से इंजन ऑयल आ रहा है, पता नहीं कहाँ से आ रहा है। ये देखो ब्लैक हो रखा है पूरा यहाँ। 3282 में गाड़ी चली थी और 3293 हो गया है। और अभी मैं इसको इंजन नॉइस सुनाता हूँ, ठीक है। घर से ज़्यादा दूर भी नहीं आया हूँ, अभी से यही हाल है। अभी 3:30 को 4 को घर जाना है हमें, क्या करें।